हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और मेरे यूट्यूब चैनल सरिता भाटिया ब्लॉग में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहें एंड तक, और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है और यहाँ पे हो रही है नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ता और टिफ़िन में बनाने के लिए, कुकू के लिए बना रही हूँ यहाँ पे मैं आज प्याज और पनीर के पराठे। तो देखिए आटा गूंद दिया है मैंने और सारी तैयारी कर ली। और ये मेरी चाय है और बैठ के चाय पीने का टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए काम करते करते ही चाय पी रही हूँ। आज मैं 6 बजे उठी थी और पौने 7 बजे कुकू जाता है, इसलिए चाय पीने का टाइम नहीं मिला, तो ऐसे ही पी रही हूँ। तो ये देखिए एक पराठा बन गया और एक कुकू की चाय और पराठा उसको दे देती हूँ। तो जल्दी उठ जाती तो सही था थोड़ा, लेकिन मेरी सर्दी से और खांसी जुकाम की वजह से सर में दर्द हो रहा था, तो उठने का मन नहीं कर रहा था सुबह सुबह, इसलिए थोड़ा लेट हो गई। लो, क्या खा रहे हो? पनीर का पराठा। अच्छा लगता है? ठीक है, चलो जल्दी खाओ फिर तैयार हो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे 2 पराठे और बना दूँगी उसके लिए और टिफ़िन में डाल दूँगी। फिर हस्बैंड उसको छोड़ के आ जाएंगे और मैं बाकी नाश्ता बना लूँगी। और गोपू अभी सो ही रहा है। तो देखिए एक पराठा बन गया, एक और बनाऊँगी। और देखिए यहाँ पे मैंने टमाटर काट लिए हैं और ये हरी मिर्च 2 काट ली है। और ये है प्याज, ये भी 2 बड़े थे साइज़ के प्याज थे, वो काट लिए हैं। और ये है पनीर। और आज ब्रेकफास्ट में बच्चों के लिए मैंने पनीर और प्याज के पराठे बनाए थे। और हस्बैंड के लिए और अपने लिए बना रही हूँ मैं रोटी और पनीर की भुर्जी। तो ये देखिए इधर मैंने चाय रख ली है नाश्ते के साथ के लिए दोबारा, और यहाँ पे बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया था पिछली वीडियो में कि सुबह सुबह नाश्ते में आजकल मन बहुत ख़राब सा हो जाता है, इसलिए पराठे वगैरह मैं नहीं बना रही हूँ अपने लिए। इसलिए सिंपल रोटी और सब्ज़ी जो भी होती है वो बना लेती हूँ। और यहाँ पे मैं चीनी चाय पत्ती डाल लूँगी और इधर चाय उबलती रहेगी, उधर जो पनीर भुर्जी है वो बन जाएगी। और उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सुबह के लिए ज़्यादा सही होती है ऐसी चीज़ें कि जो जल्दी बन जाए और नाश्ता जल्दी से तैयार हो जाए। तो गोपू अभी सो रहा है, एकदम अभी सुनसान सा हो रहा है क्योंकि हस्बैंड भी नहीं है घर पे, वो कुकू को छोड़ने गए हैं। तो देखिए मैंने तेल डाल दिया, उसके बाद जीरा और उसके बाद हरी मिर्च और प्याज भी डाल दी है अब। और अब बना रही हूँ मैं, इसको अच्छे से चला लेंगे, थोड़ा सा इसका कच्चापन हट जाए बस इतना ही। और इसको ज़्यादा नहीं ब्राउन नहीं करना है प्याज को। तो पनीर भुर्जी में ऐसे ही अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे मैंने पनीर लिया है 250 ग्राम, तो उसी से पराठे भी बनाए थे और उसी से अपने लिए बना रही हूँ पनीर भुर्जी भी। तो ये देखिए मैंने हाथ से इसको तोड़ के ऐसे कर दिया है और मसाला बन गया है। अब मैंने टमाटर डाल दिए हैं और हरी मिर्चें डाली है, तो लाल मिर्चें नहीं डालूँगी। और बाकी जो मसाले होते हैं अपने बेसिक मसाले हल्के से वो डालूँगी। तो देखिए डाल दिए और अच्छे से चला लेंगे इनको भी, थोड़ा सा टमाटर थोड़े से गल जाए। तो ये देखिए मैंने पनीर भी अब ऐड कर दिया है उसमें, चला लेंगे और 1-2 मिनट चला लेंगे, उसके बाद बंद कर दूँगी और उसके बाद हरा धनिया डाल दूँगी। तो मेरी आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा कि मुझे ज़ुकाम हो रखा है और खांसी भी, तो गले में एकदम अजीब सा हो रहा है। तो
इसीलिए अपने लिए पराठे नहीं बना रही हूँ, सिंपल रोटी बनाऊँगी। तो देखिए सब्ज़ी ऑलमोस्ट बनके तैयार हो गई है हमारी। तो नाश्ता तैयार हो गया है और हस्बैंड और गोपू को अंदर दे के आती हूँ अभी पहले। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है? अभी ट्राइपॉड पे छेड़छाड़। ट्राइपॉड पे छेड़छाड़। खाना खाओ पापा के साथ, ठीक है? तो नाश्ता वगैरह हमारा हो गया है और मैं आई हूँ कपड़े उठाने यहाँ पे। तो देखिए इनको उतार लेती हूँ और उसके बाद तह लगा के रख दूँगी। तो अभी कूड़े की भी गाड़ी आने वाली है नीचे, तो उसी को देख रही हूँ मैं यहाँ से। और पानी वाले भैया भी आएंगे तो उनको भी देखना है अभी। तो कपड़े हटा लिए मैंने और ये देखिए नीचे गाड़ी जो कूड़े वाली आती है। तो ये 9 बजे के आसपास आती है यहाँ पे। कभी 9:30 भी बज जाते हैं और कभी 8 साढ़े 8 बजे भी आ जाती है। तो ये देखिए हमारी गली। तो ये बोतल जो है वो खाली कर दी है मैंने। और यहाँ 2-3 दिनों से पानी नहीं आ रहा है। जितनी भी बॉटल से देखिए मैंने भर के रख ली है और फ्रिज में रख दूँगी। और आजकल खाने से ज़्यादा पानी चाहिए होता है। खाना कम लेकिन पानी के बगैर नहीं चलता। तो ये देखिए मैंने भर के रख ली और अब इनको रखूँगी फ्रिज में। और ये बॉटल भी खाली करके दे दी है, वो भैया आएंगे तो ले जाएंगे। और बाकी मैंने अंदर रख दिया है पानी। तो रखते हैं इनको। तो देखिए पूरा फ्रिज खाली है, सारी बोतलें बाहर थी और अब मैंने अच्छे से भर दी है धो के। तो देखिए रख दिया है इनको, जितनी भी थी सब भर दी है। तो बोतल भी खाली करनी थी इसलिए, और फ्रिज में भी रख दिया है मैंने। तो फ्रिज कर लेते हैं बंद और चलते हैं अंदर। तो ये बोतल अभी देंगे जब वो भैया आएंगे तब। तो ये देखिए बाकी पानी बचा हुआ मैंने इसमें डाल दिया है। तो आजकल कुक्कू 11:30 बजे तक आ जाता है स्कूल से। और ये पर्दे धुले हुए रखे थे तो वो कह रहा मम्मी मैं लगाऊंगा। तो मैंने कहा लगा लो। देखिए तो वो चढ़ गया। एक बड़ी कुर्सी रखी नीचे से, एक छोटी, और दोनों पे चढ़ के उसने लगा दिया है। खांसी और ज़ुकाम से बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रही है मेरी, और उसकी वजह से सिर में भी दर्द हो रहा है। हेलो। खा लो, जल्दी खाओ। हेलो गाइस। हेलो। आज लंच में मैंने नमकीन चावल बनाए हैं आलू डाल के, और खा लेते हैं खाना पहले। अभी 3 बज गए हैं और बच्चे हो गए तैयार ट्यूशन के लिए। तो दोनों जा रहे हैं अभी। आराम से जाओ, हाथ पकड़ के रखना उसका, ठीक है? तो बच्चे चले गए हैं ट्यूशन और 3 बजे जाते हैं और 4:30 बजे आते हैं। तो ये देखिए लंच के बाद की है कुकू ने ये ड्राइंग। इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ आप सभी से एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। और आई होप कि मेरी छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो बाय बाय एंड टेक केयर।